दोस्तों वाइट वाला बच्चा उड़ा है, तो ये हमारे पास पहले भी उड़ता रहा है, मसले वाली बात नहीं है। ये सर पे आ गया दोस्तों गोल्डन, ये आ गया। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ खैर खैरियत से होंगे। आज की रूटीन का आगाज़ करते हैं दोस्तों। भाई आपका जो है ना आज जल्दी काम से आ गया, तो आज आपके साथ रूटीन शेयर करते हैं। संडे को मैं वीडियो नहीं बना सका दोस्तों, क्योंकि ऑफिस की मीटिंग थी, तो उधर बिज़ी था मैं, इस वजह से जो है संडे को व्लॉग नहीं आ सका। तो आज हम बना रहे हैं व्लॉग, रूटीन आपके साथ शेयर करते हैं आज की। और बच्चे आपको नहीं नज़र आ रहे होंगे, बच्चे ना नज़र आने की वजह मैं आपको भी बताता हूँ। अभी आपको बताता हूँ मैं बच्चे कहाँ पे हैं। तो पहले आप पेयर्स का शो करें। बच्चे इन्होंने दो निकाले हैं दोबारा। एक बच्चा इसका ये बैठा हुआ है ऊपर दोस्तों, और ये एक बच्चा निकला हुआ है दोस्तों। दो बच्चे यहाँ पे निकले हुए हैं और दो बच्चे ये हैं खाकी के। नीचे ले कबूतर तो खुल गए हैं दोस्तों। अब आपको मैं बताता हूँ बच्चे कहाँ पे हैं। तो अभी चलते हैं। ये देखें कबूतर बाहर आ रहे हैं खुद ही, तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ बच्चे। तो ये देखें दोस्तों, ये बच्चे हैं हमारे जो पल्ले थे नीचे। ये वाइट जोड़े के दो बच्चे हैं दोस्तों, और इसके बाद आगे जो बच्चा बैठा हुआ है ये हमारी टेडन फीमेल का है। दूसरा इसका भाई ये बैठा हुआ है, इसके साथ खाकी जोड़े का बच्चा बैठा हुआ है। खाकी के साथ बैठा हुआ है गोल्डन, और ये जो जोड़ा है इसके दो बच्चे बैठे हुए हैं। देखें ये ब्लैक है, और एक ऊपर जो जोड़ा में गिफ्ट आया था वो है। पूरे हैं कबूतर। इनके लिए दाना लेके आते हैं दोस्तों थोड़ा सा, और तब तक ये बाहर भी आ जाएंगे। ये दोस्तों जोड़ों वाले कबूतर मैं खोल के आया था, और इधर पड़ी हुई है रेत, तो ये रेत खा रहे हैं। ये रोज़ ना मैंने खोलता हूँ तो ये यहीं पे आ जाते हैं। अभी मैं ऊपर आया हूँ, ये नीचे आराम से फिर रहे हैं, और इधर वाले कबूतर अभी बाहर नहीं आए। बच्चे मैं निकाल रहा था दोस्तों, वाइट वाला बच्चा उड़ा है, तो ये हमारे पास पहले भी उड़ता रहा है, मसले वाली बात नहीं है। और वो देखें मज़े से फिर रहा है, आवाज़ चल रही है तो खुश हो रहा है थोड़ा सा। और ये मेरे ख्याल से बैठेगा तो नीचे ही जाके आया, ये मेरे ख्याल से दोस्तों ये नीचे जाके बैठेगा। और अभी बाकियों को निकालते हैं दाना, थोड़ा सा मैंने डाला है इन्हें। ये दोस्तों दो और बच्चे बाहर आ गए हैं, और बाकी भी कोशिश कर रहे हैं आने की। अभी बड़ा कबूतर आने लगा बाहर, साथ काला बच्चा आने लगा है। वाइट वो जा रहा है दोस्तों। ओह हो ये खाकी बच्चा दोस्तों हमारा। वाइट देखें वो आ रहा है टावरों के पास से, और मज़े से फिर रहा दोस्तों। ठंडा मौसम है, वहाँ पे गोल हुआ हुआ है, तो अभी खुद ही वापस आ जाएगा। ये एक और कबूतर आ गया हमारा बाहर, ये आया दोस्तों वाइट कबूतर। ये देखें ठंडा मौसम है, मज़े से फिर रहा बिल्कुल, कोई मसले वाली बात नहीं है। वो देखें अभी ये आएगा, मैं आपको शौक भी कराऊंगा इसका। ये फिरा और अभी इसने वापस आ जाना है। ये बच्चा दोस्तों उड़ गया था, साथ इसके ये वाला बच्चा उड़ गया था। खाकी पहले ही ऊपर उड़ के बैठा हुआ है, और वाइट वाला आ गया सर पे। ये गोल्डन बच्चा दोस्तों उस दिन चला गया था, आज इसे निकाला दोबारा। वाइट वाला बच्चा ये आ गया फिर है मज़े से। ये आ गया खाकी, और खाकी जा रहा है नीचे। ये दोस्तों नीचे के ले में ना कबूतर, तो ये अभी उधर से उड़ के ना नीचे आ जाएगा। वाइट वाला बच्चा जो है दोस्तों ये सर पे आ गया। ये देखें ये गोल्डन उड़ा। अब ये गोल्डन दोस्तों इसे लेके निकल जाएगा। गोल्डन बच्चा दोस्तों वाइट को लेके निकल जाएगा। अब ये देखें दोबारा उड़ा है, ये आ गया गोल्डन हमारा। गोल्डन भी नीचे जा रहा है, वो देखें गोल्डन जो है ना वो वाइट बच्चे को कहीं पे ले जाएगा। गोल्डन जल्दी जल्दी बैठता नहीं है। ये आ गया खाकी, और वो फिर गोल्डन के साथ। खाकी बंधा हुआ है, और गोल्डन के पार जो है ना वो खुले हुए हैं। ये देखें बच्चे मज़े से फिर रहे हैं। खाकी वापस आ गया, खाकी आगे दीवार पे बैठ गया, और गोल्डन भी बैठने लगा। आज दोस्तों बहुत दिन के बाद इन्हें खोला है, इस वजह से ना ये ऐसे कर रहे हैं।
1-2 दिन में ठीक हो जाएंगे। ये देखें गोल्डन वापस आ गया, ये देखें फिर है, ये आ गया वाइट, वो फिर है दोस्तों, ये फिर है वाइट। वाइट थोड़ा टाइम दे रहा है, इस वजह से वो थोड़ा सा दूर निकला हुआ है, अभी वो वापस आ जाएगा। ये देखें मज़े से फिर रहे हैं बिल्कुल। दोस्तों इसकी लैंडिंग देखें वाइट की, ये देखें ये आ रहा है, वो देखें किस तरह लैंडिंग कर रहा है, ये आ गया। अब गोल्डन के साथ मिल गया, ये दोनों बहुत शैतान है। वाइट तो आ रहा है वापस, देखते हैं। ये दोनों जो है ना दोस्तों, अब इन्होंने एका कर लिया, अभी मुझे तंग करेंगे। ये सर पे आ गया दोस्तों गोल्डन, ये आ गया। गोल्डन को घर पता है, लेकिन आवाज़ दोस्तों काफ़ी तेज़ है ना, जिस वजह से जो है ये मज़े से उड़े हैं। ये देखें वो टेडन का बच्चा नीचे चला गया, ये फिरते रहते हैं दोस्तों इधर। ये आया गोल्डन, अब आएगा बैठेगा, ये देखें ये आया है। ये एक बच्चा बैठ रहा है दीवार पे, ये गोल्डन आ रहा है। एक बार गोल्डन बैठ जाए फिर मैं वाइट दिखाता हूँ आपको। वाइट वहाँ पे पीछे फिर है, ये देखें ये आ गया गोल्डन। मौसम ठंडा है, कबूतर बिल्कुल चिल माहौल में है। ये वाइट ऊपर उड़ा है, ये फिर है गोल्डन। अब दोस्तों ये बैठेंगे तो मैं आपको दिखाऊंगा। वाइट तो आने लगा है, वाइट आ गया। दोस्तों बच्चे दोनों बिल्कुल थके हुए हैं और बैठना चाह रहे हैं, लेकिन इन्हें छत मिल नहीं रहा। वो देखें, अब इनका कुछ करते हैं। ये आ गए दोस्तों दोनों बच्चे, ये देखें काफ़ी देर हो गया इन्हें उड़ते हुए, और ये नीचे नहीं उतरे थे। बहुत फिर गए हैं दोस्तों, बहुत ख्वार हो गए हैं। आप भाइयों के लिए वीडियो बना रहा था, देखें दोनों बच्चे वापस आ गए हैं। आए किसकी वजह से हैं? इस ब्लैक कलर की वजह से। इन्हें देखा है इन्होंने, और ये नीचे आए हैं दोनों। अब इन्हें बंद करते हैं थोड़ी देर तक। अच्छा दोस्तों ये बच्चा भी उड़ गया था आज, ये देखें है छोटा सा, ये भी उड़ के बैठा है, खाकी पीछे बैठा हुआ है। वो बच्चे मैं ले आया हूँ ऊपर, ये देखें ये बच्चा सफ़ेद वाला, और ये बैठा हो गोल्डन। अभी इन्हें बंद करते हैं और सबको दाना पानी करते हैं। ये देखें ये व्यू है हमारे खुले का। 3 कबूतर इसमें कम है जो बाहर बैठे हुए हैं। इस बच्चे ने दोस्तों बड़ा तंग किया हुआ था, बाकी सारे उतर गया कबूतर, ये नहीं उतर रहा था। अभी इसे अंदर करते हैं। ये देखें अब पूरे हो गए दोस्तों कबूतर हमारे, सारों को बंद कर दिया मैंने। इसको देखें कहाँ बैठा हुआ है, आप चेक करें दोस्तों। ये परिंदे हैं हमारे शौक वाले, जिन्हें हमने आगे उड़ाना है। अंधेरा है, इधर रोशनी नहीं है दोस्तों, इस वजह से ना ये ऐसे नज़र नहीं सही से आ रही। चेक करें मौसम देखें दोस्तों, अभी वैसे ही तेज़ हवा चल रही है, आपको नज़र आ रहा होगा आगे पीछे। तो ये थी आज की वीडियो अच्छी लगे लाइक कमेंट लाजमी करिएगा। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट